महाराष्ट्र प्रीमियर लीग क्रिकेट स्पर्धेच्या दुसऱ्या पर्वासाठी गतविजेत्या रत्नागिरी जेट्स संघाच्या नव्या जर्सीचे समारंभपूर्वक अनावरण करण्यात आले यावेळी रत्नागिरी जेट्स संघाचे मालक व जेट सिन्थेसिस कंपनीचे जे संस्थापक आणि मुख्य कार्यकारी अधिकारी राजन नवानी कंपनीचे वित्त संचालक राकेश नवानी रत्नागिरी जेट्स संघाचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी प्रफुल्ल चंदावरकर मुख्य प्रशिक्षक रणजित पांडे कर्णधार आझीम काझीसह संघातील अन्य सर्व खेळाडू उपस्थित होते दुसऱ्या पर्वाच्या मोहिमेस रत्नागिरी जेट संघ दोन जून रोजी कोल्हापूर टस्कर बरोबरच्या लढतीने सुरुवात करणार आहे या दोन संघातच पहिल्या पर्वाची अंतिम लढत झाली होती संघाच्या नव्या जर्सीत विशाल आणि शक्तिशाली समुद्राचे प्रतीक दाखवणाऱ्या निळ्या रंगाचा समावेश असून हा रंग आमची ताकद आणि लवचिकता दर्शवतो जर्सीच्या समोरच्या बाजूवर असणारा एक सुवर्ण तारा आमच्या गतवर्षीच्या विजेत्यापदाची आम्हाला आठवण करून देतो आणि नव्या मोहिमेसाठी प्रेरित करतो याखेरी जर्सी पर कोरना आने सोनेरी रंगाची जेट्स हम संघात अलेी गतिशील ऊर्जा और सामर्थ्या दर्शन घड़ तो आज हमने जो जर्सी लॉन्च की है उसमें अगर आप देख सकते हैं तो ऑफकोर्स वो डीपर ब्लू है उसमें हमारी जो स्पिरिट है वो गोल्डन कलर्स में शाइन होने वाली है और उस पे आप देखोगे एक एक स्टार लगा हुआ है वो स्टार इसलिए है कि हमने जो लास्ट समय जो चैंपियनशिप जीती है उसका वो सिंबल उधर दिखाते हैं पिछली बार कोई स्टार नहीं था अभी इस बार वो स्टार लगा के हमने एक स्टार ऐड किए हैं और अभी हमने सारी टीम और सबको बोला है कि हर बार हम जीतेंगे एक नया स्टार उस पर ऐड होगा और वो स्टार जो है इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द यूनिटी ऑफ एवरीबडी कमिंग टुगेदर एज अ टीम एंड वही हमारी एक फिलॉसफी है ये पूरे जर्जी के डिज़ाइन में कि इसको कैसे एक टीम टाईप ऑफ रेप्रेझेंटेशन युनिटी ऑफ ऑल प्लेयर्स टुगेदर अँड स्टील युनिटी डिफाईन्स करके उस थीम पे हमने ये टी शर्ट बन रत्नागिरी जेट्सचे ध्येय उच्च आणि उत्कृष्टता उद्दिष्ट असं आहे जेट सिन्थेसिस संघाच्या वर्षभरातील विकासावर विश्वास ठेवतो आणि भविष्यात सर्वोत्तम कामगिरी करू शकणाऱ्या खेळाडूंचा सातत्याने शोध घेत असतो आम्ही संघाला शुभेच्छा देतो असे रत्नागिरी जेट्स संघाचे मालक राजन नवानी यांनी सांगितलं सचिन सागा रियल क्रिकेट आणि स्काई स्पोर्ट्स डिजिटल एंटरटेनमेंट आणि वेलनेस अशा नावाने कंपनीने ई स्पोर्ट्स सारख्या महत्त्वाच्या क्षेत्रामध्ये जागतिक स्तरावर पदार्पण केले आहे रत्नागिरी जेट्स संघ आपल्या भागात क्रिकेट तळागाळात रुजवण्यासाठी कटिबद्ध आहे जेट्स क्लबच्या एकत्रित प्रयत्नांना याचे श्रेय जाते संघाकडे वरिष्ठ खेळाडूंबरोबरच चौदा सोळा एकोणीस आणि तेवीस वर्षाखालील गटातील खेळाडूंनाही करारबद्ध करण्यात आले आहे एम पी एलच्या नव्या पर्वातील नव्या आव्हानांसाठी आम्ही सज्ज आहोत आमचा खेळाडूंवर पूर्ण विश्वास असून या नव्या पर्वात सर्वोत्तम कामगिरीसाठी आम्ही संघाला शुभेच्छा देतो असं संघ मालक राकेश नावाने यांनी सांगितलं वही होत आहे ना एक बार जीत लिए तो एक्सपेक्टेशन प्रेशर बढता आहे पण हम्म वही हमने हमारे प्रोसेस पे ध्यान दिया आहे पूरे बोले कि हमने पूरी प्रेपरेशन एकदम फोर्टी फाइव डे कैंप करके पूरी प्रेपरेशन की है और अभी ईच प्लेयर को वही है कि हम एक साथ खेलें एक विश्वास के काइंड ऑफ ट्रस्ट बेस्ड टीम के बेसिस पे खेलें और हर दिन ऐसा नया दिन सोच के हमारी बेस्ट जो है उसको उसको आगे ला के उसके बेसिस पे हम हम यही चाहते हैं कि ईच प्लेयर प्लेज द बेस्ट वी प्ले द बेस्ट एज द टीम एंड वी आर श्योर उस वैसे करेंगे तो विक्ट्री विल बी आज परत इतिहास घटे हमने एक्चुअली एम का प्लेटफॉर्म इस तरह से देखा है कि ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ हम क्रिकेट टैलेंट को शोकेस कर सकें और उनको पूरा ग्रूम कर सकें तो एज जेट रत्नागिरी जेट्स हमने पूरा जेट्स क्लब का स्थापना किया है जहाँ अंडर 14, अंडर 16, अंडर 19, अंडर 23, थ्री सीनियर सबको पूरा वो फनल बनाया है कि कि आज की जो कैपेबिलिटीज़ जो है वो पूरे अनलॉक हो सके तो हमारे लिए जो एंट्री क्रिकेट में हुई है वो ये प्लेटफॉर्म के कारण हुई है पर हम ये प्लेटफॉर्म से बहुत ज़्यादा गए हैं और पूरा जो ग्रास रूट टैलेंट क्रिकेट का जो है महाराष्ट्र का उसको डेवलप करने में हमारी इन्वेस्टमेंट वगैरह सब काफ़ी उसमें की है एक्चुअली काफ़ी लोगों हैं कणकण रीजन सब रीजन्स में से आ, पर यू नो जैसे आपने देखा होगा कि अगर आप आई भी देखिए या कोई भी देखिए जहाँ टीम्स जो हैं वो जो फैंस जो हैं और जो रिप्रेजेंटेशन हैं वो वहाँ के हैं और हमको भी उतना ही आज आपने देखा होगा कि मैंगो रत्नागिरी की जो क्वालिटीज़ हैं वो हमने हाईलाइट की हैं और हम भी यही चाहते हैं कि ये प्रोसेस में रत्नागिरी के जो रीजन है वो भी डेवलप हो और हम स्लोली स्लोली करके वहाँ के जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको भी साथ में ले रहे हैं और हाँ ये भी हो सकता है कि आगे जाके रत्नागिरी का एक प्लेयर जाके इंडिया के लिए खेलेगा जाके इंडिया के वर्ल्ड में जाके ओलंपिक मेडल जीत के आएगा यही हमारा यू you नो know, विश्वास है और यही हमारी कोशिश भी है संगीत या पर्वा संघाला फ्लिटगार्ड फिल्टरम कंपनी ने पुरस्कृत के लिए है आजिम काजीच्या नेतृत्वाखालील संघात अभिषेक पवारसह अखिलेश गवळे धीरज फटांगरे दिव्यांग हिंगणेकर किरण चोरमले क्रिश शहापूरकर कुणाल थोरात निखिल नाईक निकित धुमाळ पियुष कमल प्रदीप दाडे रोहित पाटील साहिल चुरी संग्राम भालेकर सत्यजित बच्छाव तुषार श्रीवास्तव वैभव चौगुले विजय पवळे यश बोरकर योगेश चव्हाण यांचा समावेश आहे